कोल्ड कफ सिरप को लेकर जो चर्चा हो रही है उससे बच्चों की जो मौत हुई है उस मामले में अब कई राज्यों ने भी कार्रवाई शुरू कर दी है। तमिलनाडु के बाद मध्य प्रदेश और केरल सरकार ने भी कोल्ड कफ सिरप को बैन कर दिया है और इस सिरप से मध्य प्रदेश में 27 दिन में 11 बच्चों की जान गई है। इन सभी की उम्र 1 से 5 साल के बीच है। कोल्ड कफ सिरप की मैन्युफैक्चरिंग तमिलनाडु के कांचीपुरम में हो रही थी। राजस्थान में डेक्स्ट्रोमेथोर्पन हाइड्रोब्रोमाइड कफ सिरप से भी अब तक 3 बच्चों की मौत हो चुकी है। कफ सिरप से मौत के मामले सामने आने के बाद गुजरात सरकार ने भी राज्य में अलर्ट जारी कर दिया। कफ सिरप से बच्चों की मौत के मामले जो सामने आए उसके बाद केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने भी सभी राज्यों को एडवाइजरी जारी की है। तमिलनाडु में कांचीपुरम जो इलाका है वहां पर इस कफ सिरप की मैन्युफैक्चरिंग हो रही थी और इस कफ सिरप की वजह से न सिर्फ राजस्थान बल्कि मध्य प्रदेश और केरल में भी बच्चों ने जान गंवाई है और इसीलिए कोल्ड कफ सिरप को अब इस पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। इसके अलावा राजस्थान में जो कफ सिरप इस्तेमाल में की जा रही थी उस कंपनी की सभी 19 दवाओं पर फिलहाल रोक लगा दी गई है।